बहुत ही स्वादिष्ट हॉट एंड सॉर सूप की रेसिपी लेके आया हूँ। मैंने थोड़ा सा पैन में ऑयल ऐड कर दिया है, थोड़ा सा चॉप गार्लिक, थोड़ा सा जिंजर, थोड़ा सा सौते कर लिया है और मैंने खूब सारे वेजिटेबल ऐड किया है जैसे गाजर, बीन्स, हरी मिर्च, पनीर और मशरूम, पत्ता गोभी। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा सौते कर लीजिए। सौते होने के बाद आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए। आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर दीजिए जितना आपको ज़रूरत है और थोड़ा सा व्हाइट पेपर ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा चिल्ली सॉस अथवा शेजवान सॉस ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा विनेगर, थोड़ा सा सोया सॉस ऐड कर दीजिए। 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर लीजिए और उसमें आप 1 चम्मच पानी ऐड करके घोल बनाइए और उसको ऐड कर दीजिए और थोड़ा सा धनिया और स्प्रिंग ऑनियन डाल के गरम सर्व कीजिए।